जिंदगी का ये सफ़र आसान तो नहीं है। कब दर्द हो, कब हो खुशी, कब खुशी गम में बदल जाए। जिस कल के सपने बुन रहे हैं वो कल भी आए या ना आए। कब कौन सा क्या मोड़ आए अंदाज ही नहीं है। जिंदगी का ये सफ़र आसान तो नहीं है। अपना समझ के जिन पर दिल जान तू लुटाए, ना जाने कब कौन अपना दुश्मन में बदल जाए। वो अपने जिनके दर्द पे दौड़ा तू चला आए, मुंह फेर के तेरे दर्द पे अपने वो निकल जाएं। गलत फहमियां न पाल, तमाशबीन बन के देख, तेरा कुछ यहाँ नहीं है। ये जिंदगी का है सफ़र, आसान तो नहीं है, आसान तो नहीं है।